देखिए, एक दुकानदार साहब ने लाया है चार्जिंग जैक लगाने के लिए। चार्जिंग जैक मोबाइल, एंड्रॉयड मोबाइल का हम लगाने जा रहे हैं। देखिए, सबसे पहले ये जैक का इसमें पेस्ट लगा लेते हैं। देखिए, चारों तरफ इसके पेस्ट लगाने से ये होता है, इसका ट्रैक उखड़ता नहीं है। अगर आप बिना पेस्ट लगाए ही अगर इसको निकालना चाहेंगे तो इसका ट्रैक उखड़ जाएगा, क्योंकि इसमें प्रॉब्लम बढ़ सकता है। उसके बाद एक हल्का सा तेल लगा के ब्लोअर की सहायता से इसको हम निकालने जा रहे हैं। अभी देखिए हीट हो रहा है, एकदम आराम से, हल्के से, कोई ज़बरदस्ती नहीं। देखिए निकल गया हीट होकर। फिर इसमें जैक देखिए आएगा, और इसमें का जो जैक है, जैक की जो पिन होती है, इसमें कार्बन होते हैं। नया जैक है, हल्का से इसको साफ कर देते हैं। साफ करने के बाद इसको जैक की जो पिन होती है, इसमें पेस्ट लगा के हल्का सा आयरन लगा दे रहे हैं, रंगा लगा देते हैं अच्छे से। उसके बाद पिन को ऐसे पॉइंट पे रख के दबा देते हैं अंदर। अगर साइज का इशू रहेगा तो इसको हम हल्का सा पिन इसका काट देते हैं। एक साइड ही काट देंगे पिन, एक साइड का अंदर चला जाएगा। चल रहा है काफ़ी है। उसका जो पिन है हम इधर साइड से भी काट देते हैं, क्योंकि ये सेम साइज का अगर पिन न रहे तो हल्का सा उसको काटना पड़ता है। लगता है ये साइज कम साइज है। काटने के बाद ऊपर से इसको ऐसे बैठा देते हैं। देखिए पिन रांगे से चारों तरफ इसको रांगे से उसको पैक करते हैं कि निकले ना। उसके बाद रांगा इसके पिन के पीछे की तरफ लगा देंगे हम पेस्ट। पेस्ट जो है लगाने से ये होता है कि आपस में दोनों शॉर्ट नहीं होता है। पेस्ट लगाने के बाद हल्का सा इसको देखिए पेस्ट करके पेस्ट दोस्तों बिल्कुल ज़रूर लगाएं। पेस्ट लगाने से ये होता है कि आपस में दोनों पिनें शॉर्ट नहीं होती है। और ये जैक देखिए हमने आसानी से लगा दिया।
चारों तरफ से एक बार फिर से पिन इसको सेट कर देते हैं अच्छी से, कोई दिक्कत नहीं है। एक फिर हम लगाएंगे, थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे। पिन देखिए मेरा लग चुका, ये देखिए जैक पिन एकदम अच्छी तरीके से लग चुका है।